जिस तरह अगर आपको ठंड लग रही है और ठंड में ये है कि खांसी नजला जुकाम, थोड़ा सा मुझे हल्का सा बाकी है 10%, तो इसमें ये होता है कि कुछ लोगों को ना दमे की शिकायत हो जाती है, जो बेचारे सांस ना सीटियां मुसलसल सांसें, जिसमें बच्चा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है। तो हमारे ये होता था कि पान का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, जो पीस जिसको डंडी जिसको नाकू भी बोलते हैं, ठीक है ना, पान का, वो थोड़ा थोड़ा उसके साथ में पत्ता तोड़ लिया, ठीक है, उसके अंदर एक लौंग, ठीक है, और थोड़ा सा नमक, और जो मरवा हम उसको बोलते हैं, और न्याज़बो कुछ लोग बोलते हैं उसको, ठीक है ना, एक पत्ता न्याज़बो का, और बस वो मुंह में दे देते। मैं कहती हूँ कोई भी आजमा के देख ले इसको, जादू हो जाएगा। गला जुकाम, खास तौर पे सांस की बहाली, ये बहुत पुराना आजमूदा है, इसलिए मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर किया है। ये दमे के मरीज, खास तौर पे जो बेचारे मुंह खोल खोल के सांस ले रहे होते हैं, देखें सम टाइम ऐसे होता है कि आपका इनहेलर खत्म हो जाता है, सम टाइम आपकी मेडिसिन खत्म हो जाती है। ये टोटके, ये जो आपको जो कुदरती मेडिसिन जो बताई जाती है, इनका साइड इफेक्ट तो होता है।